फ्रेंड्स, उर्दू में वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल उर्दू इन्फो कॉर्नर को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए रेड कलर के बटन पर क्लिक कीजिए और साथ ही इसके साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेगी और आप हमारी वीडियो देख सकेंगे। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है, अगर काली खांसी है, खुशक खांसी है या पुरानी खांसी है तो उसके लिए कुछ घरेलू टोटके जो आप यूज करके आप इस खांसी से छुटकारा पा सकेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। खुशक खांसी के लिए आपने रोजाना 1 तोला इसबगोल दूध या पानी के साथ 40 रोज तक इस्तेमाल करना है, तो यकीनन आपको फायदा होगा और शिफा होगी। और आप खांसी में सेब यूज कर सकते हैं, ठीक है, ये सेब से भी आपको काफी फायदा होगा। तो नेक्स्ट है आपके पास काली खांसी दूर करने के लिए, आप अगर काली खांसी है तो उसके लिए अगर अजवाइन का पानी यानी अजवाइन को पानी में भिगोकर और निथार कर 5 रोज तक सुबह शाम 3 तोले पीने से भी आपको यकीनन शिफा होगी और आपको फायदा होगा इससे। नेक्स्ट है, अगर आपकी पुरानी खांसी है, काफी देर से खांसी है, तो आपने मगज चलगोजा रगड़ कर शहद में मिलाकर चटाना जो है मरीज को, इससे उसको फायदा होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल उर्दू इन्फो कॉर्नर को सब्सक्राइब करें और कमेंट के ज़रिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। कमेंट के ज़रिए अपना फीडबैक ज़रूर दें। और अगर आप चाहते हैं कि आपके लिए कोई टॉपिक या कोई इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप उसको भी कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि आपके लिए वो वीडियो बनाई जा सके और आप वो वीडियो के ज़रिए इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकें। फ्रेंड्स, वीडियो को आगे अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक पॉजिटिव नोट शेयर करना चाहूँगी। ये नोट जो है वो गर्ल्स के बारे में है कि प्लीज़ जब भी आप किसी भी लड़की के बारे में कोई बात आगे कर रहे हो तो प्लीज़ अपने तौर पर कंफर्म करें वो बात सही है भी या नहीं, क्योंकि आगे सुन के लोग आगे पहुँचाते हैं विद इन सेकेंड। तो जिसके बारे में नेगेटिविटी जिस लड़की के बारे में कही जा रही होती है उसकी लाइफ तो ख़राब होनी है, क्योंकि आगे ये लोग फैला देते हैं बात, तो इससे लाइफ उसकी भी बर्बाद है, उसके साथ वाले लोगों की बर्बाद तो नहीं, एटलीस्ट इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं वो लोग अफेक्ट हो रहे होते हैं, असरअंदाज हो रही होती हैं ये बातें। तो आप प्लीज़ स्पेशली गर्ल्स के बारे में कोई भी बात करते हुए हमेशा एहतियात करें या ऐसी बात से, ऐसे लोगों से जहाँ ये बात हो रही है वहाँ से दूर हो जाएं, क्योंकि किसी की लाइफ को आप अगर डायरेक्टली नहीं बचा सकते तो इनडायरेक्टली तो बचा ही सकते हैं। लाइक आप वो बात आगे ना शेयर करके या उस इंसान से दूर होकर ये आप काम कर सकते हैं। तो जरूर करें। लड़की के बारे में कई गलत बात एक कर्ज की तरह जो आप कर तो जाएंगे लेकिन ये कर्ज की तरह आपके ऊपर रहेगा और आपको खुद भुगतना पड़ेगा या आपके करीब के लोगों को ये कर्ज जो है वो किसी भी सूरत में भुगतना पड़ सकता है। तो अच्छी बात है कि आप खुद को भी बचाएं और दूसरों को भी बचाएं।